देखिए गाइस, ये मेरा टोटो गाड़ी है, स्टैंड में लगा हुआ। निकला हूँ मार्केट, इधर मार्केट की तरफ आया है। इधर से मार्केट जाएंगे तो अभी फ़ोन आया था कस्टमर का, बुला रहा है कि चलिए आइए, यहाँ से मार्केट जाना है। 4 लोग का 100 रुपया देगा। अभी मेरा दिन शुरू हुआ है, अभी से मेरा काम चालू। चलो